Right, but wait, can I put your attention to after this lady gets us into it, of course. Nine apiece. Wonderful. Thank you so much. Okay, so I'm going to go down a list of things. Fantastic. Welcome to Run for the Oceans, brought to you by Adidas. Well, let me quickly tell you what are we doing here. This is World Oceans Day that happens to be on June 8th. In the last 3 years that we have been doing this drive in Mumbai, we've done some phenomenal things. Firstly and foremostly, this is India's core sustainability initiative. In 2018, we called up all the runners for the first time to lace up and unite for the oceans, and I want to thank Adidas and Parley for making this possible. Now, what exactly happened the last 3 years? In 2018, with $1.5 million. Yeah? All right, now let me tell you how you guys contribute to that money that I'm talking about. Everyone out here, you have a smartphone, yeah? There's an app called Runtastic. Kitne logon ke phone mein abhi hai Runtastic? Now that's of course a partner with Adidas. Lovely. Okay, so what's going to happen from June 8th till June 16th? You'll be helping and saving the ocean. Yeah? That makes sense? This guy is absolutely excited about it. Alright. So make sure that you have Runtastic on while you're going out right now as well. Alright, another way that Adidas actually helped in saving the oceans is, you see the shoe that I'm wearing right now? I'm sure a lot of you in the... Alright, so that's that, and with that, I think I will quickly start the show for you guys. I want to call upon the people responsible behind this vision. With a huge round of applause, let me quickly welcome on stage the General Manager for Adidas India, Neelendra Singh. Come on, Mumbai, make some noise! Every year, sorry. And therefore, it's on Adidas, we felt this is not only our core belief, but an obligation to start the movement and use running and harness the power of sport to raise awareness. That's just how big it is. Last year, the number was 7,500. So it's a big round of applause for each of you guys, because 16,000 people are there, right? Which is amazing. So 6,000. Good morning, Mumbai! Happy Ocean Day! What you guys are doing? Adidas athletes, ladies and gentlemen, give it up for Anusha Dandekar! Mumbai, you want to join some love? Come on, make some noise! Anusha, thank you so much! The next partner, this is Nayan Prajain, the marine biologist and scuba instructor who helps reinforce marine conservation. Give it up for Nayan Pra going up on the stage. Where's that? I want to tell them what we're doing today. Hi guys, and I think it's so great that we're all here doing something so positive for the ocean. Thank you so much, Nayan Pra. And of course, the next person is a serial half marathoner. An avid biker, actor, the list goes on and on. Ladies and gentlemen, give it up for the beautiful Gulpanag! Good morning everyone, happy World Oceans Day. Enjoy the run, have a good time, clean up and make sure you remain safe. Good luck and good morning. Thank you so much. And with that, I'd like to invite on stage the founder of Bloga India Community. Give it up for Abhimanyu Chakravarti coming up on the stage. Mumbai, I know you can do better than that. Come on, show me some love. Come on, make some noise. Hey guys, so we're a new community. We started last year in January with jog and pickup rash. As a way for communities to challenge the everyday use of plastic, we are called Bloga India, Bloggaindia. And this is... Give it up for our oceans, guys!
Fantastic. And last but not least, I'd like to invite us to see the Bollywood actor, Thai athlete, inspirational Adidas athlete. Ladies and gentlemen, give it up for Saiyami Kher. Good morning, Mumbai! I'm very excited to run and to clean, so let's all get in there and do that. But just let's remember one thing. Let's keep this going, not stop today. Next time a friend litters, next time a friend throws something, stop the friend. That's how the movement begins. Let's go in and do this. Thank you. Can I request you guys to come and take the pledge with us? Right here is the board. We'd love to have you guys come and be a part. Probably take this from the lead. Sir, party ana. Ami pan hai. Sir, go for it. You guys will see you on the other side of the run. Ladies and gentlemen, let's hear it for everybody on the stage. Mumbai, you want to make some noise, show some love. It was so nice on your day, Mumbai! But still, we'd like to have you guys loosen up all those muscles and then move towards the flag off area as soon as we are done with that. Thank you, ladies. Thank you, gentlemen. Let's quickly get the last one and then we will have... Flag off. Fitness expert. Let me call upon Cindy Jordan to help us out with the warm up. Mumbai, give it up. Butterfly!
Look here. सेंटर पर ना तो आई एम एक्सट्रीमली एक्साइटेड कि मुंबई के 6000 लोग यहाँ पर आए हैं और हम थोड़े भागने वाले हैं और फिर लॉट्स ऑफ बीच क्लीन करने वाले हैं. सो इट्स अ ग्रेट इनिशिएटिव एंड वेरी हैप्पी टू बी अ पार्ट ऑफ द अडिडास फैमिली. और अफरोज जो काम कर रहे हैं, इट्स इनक्रेडिबल दैट व्हाट ही इज डूइंग. सो आई एम जस्ट वेरी हैप्पी टू बी अ पार्ट ऑफ दिस इनिशिएटिव. जी काफ़ी क्लीन हुआ है पर बहुत और काम करना है. तो वर्सोवा इज वेरी क्लीन. वी आर नाउ अ लॉट ऑफ ग्रुप्स हैव मूव टू माहिम वेयर आई गो वेरी ऑफन. तो स्लोली बट स्टेडली वी विल सी अ चेंज. वी आर सीइंग अ चेंज एंड वी विल सी अ चेंज. जिस तरीके से वाटर की शॉर्टेज हो रही है जी इंडिया में, सो क्या लगता है कि किस तरीके से वाटर यूज़ करना चाहिए? सो दीज आर बेसिक थिंग्स आई थिंक एवरी सिटीजन शुड बी टेकिंग केयर ऑफ. क्योंकि आज कम पानी है, 10 साल में कम पानी ही नहीं होगा एंड दैट्स व्हेन इट विल रियली बाइट अस. तो अभी हम तो हाई राइज बिल्डिंग्स में रहते हैं, टैंकर्स आते हैं तो हमें समझ में नहीं आता. पर अगर आप आउटस्कर्ट्स में जाए, रूरल इंडिया में जाए तो यू कैन रियली सी हाउ द वाटर शॉर्टेज इज. सो इट्स जस्ट अ प्ली टू पीपल क्योंकि दिस इज आवर फ्यूचर. इफ यू वॉन्ट टू लुक आफ्टर आवर फ्यूचर वी हैव टू टेक केयर ऑफ आवर सेल्व्स. जी आई फील कि मीडिया का सपोर्ट आया है स्वच्छ भारत अभियान के बाद. ये हमेशा रहता था पर आफ्टर दिस सपोर्ट काफ़ी बढ़ गया है, विच इज़ अ वेरी वेरी गुड थिंग बिकॉज इट गोज एंड रीचेज आउट टू मोर पीपल. सो आई जस्ट होप दैट दिस फायर हैज स्टार्टेड, इट शुड जस्ट कीप गोइंग. आपकी वेब सीरीज आ रही है जी एंड फिल्म भी कर रही हो आप जी. तो एक्चुअली कल हमारी रैप पार्टी थी तो बहुत लेट हमारी पार्टी ख़त्म हुई. बट आई एम वेरी एक्साइटेड टू वर्क विथ अभिषेक विथ द अमेजॉन टीम. ब्रीद वन मुझे काफ़ी अच्छा लगा तो जस्ट वेरी हैप्पी टू बी अ पार्ट ऑफ दैट सीरीज. और फिल्म जल्द ही स्टार्ट होने वाली है शूट, सो अगेन वेरी एक्साइटेड फॉर दैट. एक्चुअली वो फिल्म अनाउंस हुई थी पर दैट इज़ काइंड ऑफ पुश. बट आई एम स्टार्टिंग ऑन अनदर फिल्म जो आई एम वेरी एक्साइटेड, विच आई एम स्टार्टिंग नेक्स्ट वीक. तो अभी तो ये एक हिंदी फिल्म स्टार्ट हो रही है अगले हफ्ते और उसके बाद एंड होपफुली स्टार्टिंग ऑन अनदर वेब शो, पर वो सितंबर अगस्त सितंबर में होगा. थैंक यू. अनुषा डांडेकर
your branding. Okay, we have to do this fast because we're here to clean up the beach, not talk to cameras. Yeah? Ready? Come on. No, no. Well, five questions now. Good girl! Okay, let's go clean. Hanji. Okay. So, run for the ocean is so important and aap dono kis tarike se isse jude hain? मेरा पहली बार है एंड आई थिंक एक बहुत ही अच्छा कॉज है. इट्स अ गुड थिंग टू डू. वी द एनवायरनमेंट इज़ ऑल वी हैव फॉर अस एंड फॉर आवर फ्यूचर एंड रीडास इज़ डूइंग दिस एंड मैं पहली बार आया हूँ. अनुषा तो इस कॉज के साथ बहुत सालों से है एंड आई थिंक इस बार मैं भी इंस्पायर हो गया हूँ. आई थिंक प्लास्टिक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है इस दुनिया में एंड वी हैव टू स्टॉप बाइंग प्लास्टिक. वी हैव टू स्टॉप यूजिंग प्लास्टिक. और यू नो एक प्रॉब्लम है हमारे देश में. हमको ऐसा लगता है कि घर के बाहर ना सिर्फ कचरा पट्टी है तो सब लोग फेंकते रहते हैं ट्रैश ये सब. एंड वो सोचना चाहिए कि ये भी हमारा घर है. You know, अंदर भी और बाहर भी. तो प्लीज ट्रीट दिस लाइक योर होम. आवर ओशंस, आवर लाइफ, एवरीथिंग इज इम्पोर्टेंट. बट एक चीज़ है जो मुझे देखने को मिल रही है यहाँ पर कि बहुत सारे लोग जो हैं वो इस कॉज के साथ जुड़ गए हैं. इस बार बहुत सारे हैं. आई वाज एक्चुअली सरप्राइज में जब मैंने देखा इतने सारे लोग. आप जहाँ भी देखो आपको सब ब्लू टी शर्ट्स में दिखेंगे. जहाँ तक भी आप देख सकते हो. आई थिंक इट्स अ फैंटास्टिक साइन. इट्स अ यंग इंडिया. इट्स अ मोर केयरिंग इंडिया. सो आई थिंक आई एम वेरी प्राउड ऑफ एवरीबॉडी इज हियर टुडे. वो भी है कि यूथ को बहुत मतलब मोटिवेशन हो रहा है एंड दैट्स गोइंग टू बी द चेंज. क्या आपको ऐसा लगता है कि स्वच्छ भारत के बाद में ये चीज़ें ज़्यादा उभर कर आई? आई थिंक एडिडास हैज स्टार्टेड दिस अ लॉन्ग टाइम अगो. तो आई थिंक इट कम्स हैंड इन हैंड. अगर आपकी गवर्नमेंट जो है और आपके जो लीडर्स हैं वो भी इसको सपोर्ट करते हैं तो अच्छा है. यू नो हैंड इन हैंड होता है. तो इट्स नॉट जस्ट वन ब्रांड और कंपनी डूइंग इट. इट्स द कंट्री इज आल्सो बैकिंग इट. दैट्स ग्रेट. जैसे आपने कहा कि घर के बाहर जिस तरीके से लोग सोचते कि कचरा फेंकने कई फॉरेनर्स आते हैं, क्या कभी आपने ऐसा सुना कि गंदा है यहाँ पर या कुछ ऐसा कमेंट करते हुए? तो मतलब वो तो है ही है ना. मतलब गंदा तो इन द सेंस कि अब आप अगर इसको एम्स्टर्डम से कंपेयर करोगे तो देखना गंदगी तो है. हमने क्या किया? यू नो हमारे वजह से है. ये जो हाल है यहाँ पे ये टर्टल्स ने तो किया नहीं है. ये हम लोगों ने किया है. सी लाइफ ने नहीं किया, हमारा देश किया. तो वी हैव टू फिक्स इट. अनुषा एंड करण आप दोनों से जानना चाहेंगे. वाटर शॉर्टेज हो रहा है इस वक्त बहुत ज्यादा. आई थिंक कंजर्विंग वाटर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है. और सिर्फ यहाँ पर नहीं पूरे देश में टेम्परेचर जो हैं वो बहुत हाई हिट कर रहे हैं ऑल ओवर. फॉर्चुनेटली बॉम्बे और हमारे मुंबई और हमारे इलाके में तो बारिश शुरू हो जाएगी. लेकिन मध्य प्रदेश और ऐसे बहुत सारे राज्य हैं जहाँ पर बारिश की प्रॉब्लम होनी है. सो कंजर्विंग वाटर, रेन वाटर कैसे संभाल के रखना चाहिए और पानी वेस्ट नहीं करना चाहिए, रिसाइकिल करना चाहिए. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग एंड सबको सिखाना चाहिए. स्वच्छ भारत के साथ साथ लोगों को इन्वायरमेंट जिसमें कि पानी बहुत इंपॉर्टेंट है. लेसन योर शावर्स, डोंट कीप योर टैप्स ऑन व्हाइल यू आर ब्रशिंग योर टीथ और यू नो व्हाटएवर यू आर डूइंग, जस्ट डोंट कीप द वाटर रनिंग. ऐसा नहीं करना चाहिए. तो टैप्स को बंद करना. चलो आप दोनों को हम काफी समय से एक साथ देख रहे हैं तो हमें भी आश्चर्य होते हैं. नहीं हमारे दो बच्चे हो चुके हैं. एक का नाम मॉन्स्टर है, एक का नाम गैंगस्टर है. इससे ज्यादा गुड न्यूज़ नहीं है. बीच क्लीन अप करने हैं तो थैंक यू वेरी मच. कम एंड सेव द अर्थ. Did you see him? He finished so fast the run. Did you see me? He was before you. Yeah. Okay, but I was the first girl. Yeah, come on, Anusha. I was the last year. Yeah? Yeah. Okay, see? Stop it. Kher. What? Kher, Kher, Kher. Kher, Kher. अच्छा है ना यार इसका. टायरिंग है. स्क्वाट एंड येट.
फोन तर दे दूंगा काय माझा नको बघा अडू ए अडू क्या जाओ इधर जाओ क्या हुआ थोड़ा कचरा साफ करो देखना है सॉरी कहाँ देखना है सेंटर आज के मॉर्निंग के बारे में क्या कहना चाहूँगी आई थिंक बहुत ही प्रोडक्टिव रहा ये सैटरडे मॉर्निंग मेरे लिए वीकेंड्स में लोग ज़्यादातर चिल करते हैं बट आज सैटरडे हम बहुत सारे लोग एक कम्युनिटी एक ग्रुप बन के बाहर निकले हैं ताकि हम अपने बीचेस के लिए कुछ कर सके साफ़ सफाई कर सके हम हमेशा कंप्लेन करते हैं कि अरे कितना गंदा है शहर ये वो डस्टबिन नहीं है ये वो बट हम में से कितने जो एक्चुअली बाहर निकल के इसके बारे में कुछ करते हैं आई थिंक आई एम वेरी लकी टू बी एसोसिएटेड विद एडिडास बिकॉज नॉट ओनली वो अपने क्वालिटी के लिए जाने जाते हैं बट वो इतना अच्छा काम करते हैं और उनकी वजह से मुझे चांस मिलता है इतना अच्छा काम करने का सो आई थिंक इट्स बीन अ वेरी कंस्ट्रक्टिव मॉर्निंग मैंने एक सांस में इतना कुछ बोला है या एक्चुअली आई थिंक जो भी शहर में है वो सब इक्वली रिस्पॉन्सिबल है गंदगी के लिए एंड गंदा तो सब करते ठीक है समझ में आता है इतने सालों से लोगों की अवेयरनेस शायद उतनी नहीं थी पर अब लोग जागने लग गए हैं एंड आई थिंक इस अवेयरनेस के साथ लोगों को बाहर निकलना चाहिए नॉट ओनली सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे या डोनेशंस एक्चुअली बाहर निकल के देखना चाहिए कि हमारे शहर का क्या हाल है मैं भी पहले ऐसे बहुत कंप्लेन करती थी एंड जब मैं फ़र्स्ट टाइम अपने बीच क्लीनअप के लिए आई थी मैं देख के बहुत ही दुखी हो गई थी कि हमारे बीचेस की ये हालत है एंड आई थिंक तब से मैं बहुत ज़्यादा ही प्रोएक्टिव हो गई हूँ साफ़ सफाई को लेके स्पेशली फॉर आवर सिटी सो आई थिंक जब लोग स्पेशली पर्सनली आके देखते हैं ना तो वो ज़्यादा समझ पाते कि हमारे शहर की इस वक्त क्या हालत हो रही है यस वाटर शॉर्टेज आई रियली इस वक्त तो साफ़ सफाई वाटर शॉर्टेज बट येस आई थिंक कभी रिसोर्सेज का थोड़ा ध्यान
रखा जाना चाहिए एंड हम पानी को बहुत वेस्ट करते हैं इन फेस्टिवल्स लाइक होली जिसमें पानी की ज़रूरत भी नहीं होती हम सिर्फ रंगों के साथ भी खेल सकते हैं आई थिंक हम बहुत रेन डांस और इन चक्करों में पानी की इतनी वेस्टेज होती है एंड बॉम्बे तो फिर भी एक बड़ा शहर है बट बहुत ऐसे विलेजेस हैं जहाँ फार्मर्स को पानी नहीं मिलता है क्योंकि हम इतना ओवर एक्सप्लॉइट करते हैं सो आई थिंक अगर बड़े शहर ये इनिशिएटिव लेंगे कि हम पानी बचाएंगे तो हर जगह इक्वली सबको सही अमाउंट्स में पानी पहुँचे जा सकते हैं नहीं अभी तो कुछ नहीं अभी तो मैं अपने वर्कआउट्स पे फोकस कर रही हूँ बट येस आई एम लुकिंग फॉर वर्क कुछ मिलेगा तो बताऊंगी थैंक यू गाइज इस बार रन फॉर द ओशंस काफ़ी हिट रहा है बट आई थिंक वी स्टिल नीड मोर पीपल वी स्टिल नीड मोर सपोर्ट तो प्लीज़ प्लीज़ अपनी अवेयरनेस बढ़ाइए अगर आपको किसी और के साथ नहीं जाना है अपने ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स के साथ बाहर निकलिए एक दिन आके बीच को देखिए साफ करने की कोशिश कीजिए एंड आई एम श्योर दैट विल चेंज योर माइंड थैंक यू Thank you.
एक मिनट रुकता क्यों ना यहाँ पे इशा ना जूम इशा ना जूम एक मिनट रुकता अभी एक तो वाइट ले लो
अजय